दोस्तों, जब यह आदमी पेड़ को काट रहा था तभी उसे एक बच्चे की रोने की आवाज आती है। तो ये आदमी देखता है कि उस पेड़ में एक बच्चा है और उसके ऊपर सांप बैठा हुआ है। तब यह आदमी उस सांप को हटाकर उस बच्चे को बचाता है और अपने घर लेकर चला जाता है। तभी उस बच्चे के पापा उसे लेने आते हैं और देखते हैं कि वो बच्चा तो गायब हो गया है। तब यह आदमी उस नकली सांप को उठाता है जिसमें कैमरा लगा हुआ था। फिर दोनों घर पर आकर रिकॉर्डिंग देखते हैं तो उन्हें उस चोर का पता चल जाता है। इधर यह आदमी उस बच्चे को इस बाबा के पास लेकर आया था। तभी ये दोनों भी वहाँ पहुँच जाते हैं। अब उस चोर के साथ जो होने वाला है उसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे, लेकिन उससे पहले शीतला माता का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब यह आदमी बोलता है कि ये बच्चा मेरा है। तो ये बाबा बोलता है कि तुम्हें शर्म नहीं आती इतने छोटे बच्चे को अकेला छोड़ते हुए। तब इस आदमी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है।